And then we start to dance and I'm singing like you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now. वेलकम बैक दोस्तों, योर जीके इलेक्ट्रिकल चैनल। तो थंबनेल और टाइटल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं किसके बारे में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों आ चुका है हमारे पास ओरिजिनल JBL का स्पीकर। तो इसका फ्रंट दोस्तों देख लो, ये 6 इंच का हमारा स्पीकर है और ये है तो स्पीकर, बट इसमें से आपको बेस भी सुनाई देगी। ओरिजिनल कंपनी के स्पीकरों की यही तो खास बात है। अगर आप इसमें बेस भी दोगे तो ये दोस्तों बिल्कुल भी फटेगा नहीं। ट्विटर इसके साथ हमें मिलता है, इसके ऊपर लगा हुआ, क्योंकि ये कोएक्सियल स्पीकर है। आपको दिख रहा होगा तो मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है दोस्तों, ये रहा ट्विटर के नीचे। अब मैं बात करूँ इसकी मॉडल की, तो दोस्तों ये है हमारा JBL का CS762SI कोएक्सियल कार ऑडियो लाउड स्पीकर। तो मैग्नेट है इसकी दोस्तों काफ़ी अच्छी, लगभग 70 mm की मैग्नेट है। 6 इंच के स्पीकर के हिसाब से बहुत अच्छी है। बात करूँ इसकी कोन की, तो दोस्तों पूरा मैट फिनिश और बढ़िया रबड़ के साथ ही हमें मिलता है। और दोस्तों इसकी साउंड क्वालिटी बड़ी ही ज़बरदस्त है। अभी मैं इसकी साउंड टेस्टिंग भी करूँगा। तो इसकी पीक पावर है दोस्तों, इस पर लिखा हुआ है 300 वाट 75 वाट, 75 वाट से 300 वाट इसकी पीक पावर है दोस्तों। तो और ये आपको अमेजोन पे मिल जाएगा 1200 से 1300 के बीच है दोस्तों। एक इसका लोकल वर्जन भी आता है, बिल्कुल हूबहू आपको ऐसे ही मिलेगा। अभी मेरे पास वो तो नहीं है, पर मैं आपको उसकी एक चीज़ बता देता हूँ कि आप कैसे दोनों में डिफरेंस पता करेंगे। जो दोस्तों लोकल है उसकी ये क्वालिटी नहीं मिलेगी आपको, और जो ये हमारी क्वालिटी दिख रही होगी अच्छे से सील करा हुआ है सिर्फ यहाँ तक। और जो लोकल स्पीकर होगा उसकी ये सीलिंग, ये रबड़ एंड तक होगी दोस्तों, और ये मैट फिनिश नहीं मिलेगा। ये डार्क है, वो इससे थोड़ा लाइट होगा, बस यही फ़र्क होगा उसमें। लोकल में फिनिशिंग उसकी सही नहीं होगी, बिल्कुल देखने में ऐसे ही लगेगा और वो लाइट होगा। और उसकी साउंड क्वालिटी, उसकी साउंड क्वालिटी में दोस्तों ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं आपको अभी साउंड क्वालिटी भी सुनाऊंगा। तो ये हमारा JBL का कोएक्सियल कार लाउड स्पीकर। तो चलिए मैं आपको इसे बॉक्स में फिट करके और इसकी साउंड टेस्टिंग सुनाता हूँ। दोस्तों एक ब्रांड की यही तो खासियत होती है कि वो एक छोटी चीज़ पे भी वर्क करता है। अब जैसे मैं इसकी बात करूँ कनेक्टर्स की, तो ये देखो हमें कनेक्टर्स मिल जाते हैं यहाँ पे। ट्विटर की वायर गई हुई है, ये टेपिंग, ये एक ब्रांड को एक ऊंचा ब्रांड बनाता है। ये ब्रांड की खासियत होती है दोस्तों, हर चीज़ एकदम फिनिश में मिलती है। और बात करूँ मैं इसकी सील की, रबड़ बहुत बढ़िया हार्ड है, ऐसे नहीं कि दबाने पर दब जाए। ये पूरा प्लास्टिक का है, कुछ नहीं होने वाला। स्पीकर को पावर दो खूब, इसको 300 वाट तक कुछ नहीं होगा दोस्तों। इसको फिनिश आपको मैं दिखाऊं तो ये देख सकते हैं आप, कितने एकदम ज़रा सा भी इसमें एच नहीं दिखाई दे रहा हमको, बिल्कुल मैट फिनिश है। और मेरे पास ये 2 स्पीकर हैं, मैं आपको दोनों फिट करके बॉक्स में इसकी साउंड टेस्टिंग दिखाता हूँ। तो हेडफोन का इस्तेमाल करें दोस्तों, अच्छे बेटर एक्सपीरियंस। दोस्तों तुम्हें दिख रहा होगा मैंने दोनों स्पीकर को सेट कर लिया है, और अब मैं NCS का गाना चलाऊँगा। ये रहा हमारा फ़ोन और मैं प्ले करता हूँ गाना। तो दिखाने की कोशिश करूँगा। ये हमारा स्पीकर, तो अभी फ़ोन की भी आवाज़ फुल नहीं है और हमारे एम्पलीफायर की भी आवाज़ फुल नहीं है। तो आवाज़ तो आप अभी से ही सोच सकते हो इसका कितना गजब है। तो मैं गाना शुरू से दोबारा प्ले करता हूँ, प्ले बटन। मैं इसके एयर पास पे
दोस्तों कागज़ लगाता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कितना गजब का हमारा स्पीकर है। और मैं कागज़ तो मेरे को मिल नहीं रहा, मैं अपनी गाड़ी की सर्विस बुक लगा लेता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ। ये प्ले बटन दबा मैं चलाता हूँ। तो दोस्तों कैसा लगा साउंड कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करे बगैर बिल्कुल मत जाना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इस बॉक्स को बनाने में और पूरा सेटअप करने में। तो दोस्तों साउंड एकदम ऑसम, और ज़रूरी नहीं है ये कार स्पीकर है तो हम कार में ही बजाएं, बॉक्स में भी ये एकदम फाड़ू बजते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब द माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों।